तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि अपना बिल्ला सुरंग बना रहा है बस जेल में से निकलने के लिए, और भाई ने बना भी ली शायद, और ये भाग गया भाई सुरंग में से। बिल्ला निकल गया बच के, और ये अब जा रहा है गाड़ी से अपने घर। और ये सुअर का सुअर भर दिया भाई यहाँ पे अपने बिल्ले ने, और ये भैंस की टांग कर दी, और ये इसका भी गिरा दिया, और ये बकरी का बाजी पाला बना दिया भाई ने। और ये भाई इसको तल वल के खाने लग गया भाई, और भैंस को भी जला दिया, और इसके बकरी के कपड़े बना लिए भाई ने, और उससे ही अब ऐश कर रहा है।